भाई साहब सोचो जरा, कोई दरवाजे पर नोक कर रहा हो और आप अंदर मग्न होकर समोसे खा रहे हो और नोक की आवाज ही ना आए, मतलब मेहमान आए और गए, आपको खबर तक नहीं। लेकिन अब पेश है डिंग डोंग महाराज। अरे नहीं नहीं, कोई बाबा नहीं, ये है लाउड डिंग डोंग डोरबेल, जिसकी दोहरी टनटनाहट सीधी आपके कानों में बोलेगी, भाई कोई आया है। सफेद रंग की इतनी स्टाइलिश डोरबेल है, दीवार पर लगे तो लगे ही नहीं, सजे जैसे सजावट का पीस हो। बनी है दमदार ABS प्लास्टिक से, ना जलती है ना गलती है। बच्चों के लिए भी पूरी तरह मस्त और सेफ। चलती है 240 वोल्ट की बिजली से, यानी ना बैटरी ढूंढो ना चार्जिंग कब खत्म होगी का टेंशन, बस लगाओ और बजाओ। और इंस्टॉलेशन इतना आसान कि बंद आंखों से भी लग जाए। स्क्रू लगाओ, वायर जोड़ो और फिर घंटी बजाओ। तो दोस्तों, अगर घर में चाहते हो आवाजदार स्वागत और स्मार्ट लुक, तो लाओ ये डिंग डोंग वाली चमत्कारी घंटी, वरना मेहमान सोचेंगे कहीं भूत बंगले में तो नहीं आ गए। इसकी आवाज भी सुनते जाओ।